ये इसको अच्छे से एक बार मैं आपको पास से दिखा देती हूँ सब्जी। ये देखिए हमारी पालक की गर्मा गर्म अच्छी सी सब्जी कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस सब्ज़ी को खा के आप एकदम पालक पनीर का टेस्ट पाएंगे। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। इसको चावल रोटी आप किसी के साथ भी खा सकते हो, खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो एक बार इस तरह से पालक की सब्ज़ी बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। जिन्हें पालक नहीं